लूँगी क्योंकि हर दिन में वर्क करता है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर ले लिया है, यहाँ पर फेविगम, तो मैंने थोड़ा ट्राई करने के लिए ज़्यादा ऐड कर दिया था। एनीवेज तो हम इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले इसके अंदर ये है अपना प्यारा ये, और अब इसको थोड़ा सा ले लेंगे अपने हैंड में। सो जो कि मिक्स है उसी के मतलब मैंने बोरिक एसिड उसमें से निकाला था। ओके, तो इसे मैंने मिक्स कर लिया अच्छी तरीके से। अब इसके अंदर हम ऐड करने वाले हैं फर्स्ट वन ये, और इसे हम एक कैंची की मदद से काटेंगे। तो कैंची का आज पहली बार मुझे टाइम पे मिली, तो आप एक करके हाँ जी मिक्स करते हैं। सो हम इसके अंदर मिक्स और पैक कर लेते हैं, क्योंकि ऊपर से निकालना भी काम हो जाता है, तो मैं इसमें से ऊपर नीचे से कट के डाल दूँ। आप रखते हैं बिकॉज मैं पागल हूँ, आगे होता ना दैट मीन्स इट, और नींबू का ज़्यादा ना प्रैक्टिकल क्वांटिटी एक्स्ट्रा डालूंगी आपके स्लाइम में। लेट्स मेक इट वेरी वेल, और मुझे इसमें ना गोल की क्वांटिटी में थोड़ी कम होगी, तो इसके में हम थोड़ी सा और ऐड करेंगे गोल, तो इसकी जगह फेविकोल भी यूज़ कर सकते हो। तो गाइस इसे हम अच्छे तरीके से डाल देंगे, थोड़ा सा डालना, इसमें तो ज़्यादा नहीं डालना। तो गाइस इसे मिक्स करने में थोड़ा सा डाल देंगे अच्छे से, इसे मैश कर लेना। मैंने पैकेट में अच्छे से मैश नहीं किया था। एनीवेज तो गाइस आप देख सकते हो ना लगभग मिक्स होते होते हैं मेरे को ना पता क्या लग रहा, मेरी बहन अभी आई थी, शायद मैं बाहर जाएगी भी थोड़ी देर के लिए वीडियो को स्टॉप करके, शायद इसने उसने नहीं ये बोल कैसे डाल दिया, बिकॉज ऐसे तो होता नहीं है। पूछते हैं चलो उससे पहले जाकर। तो गाइस कुछ नहीं पता चला कि इसमें डाला था, और तभी तो मैं बोली ना बढ़िया तरीके से कुछ मिक्स और ऐड करते थे, थोड़ा चिपचिपा हुआ है थोड़ा सा ऐड करेंगे। बाकी अगर आपको ज़्यादा लगे तो फिर भी आप गिरा सकते हैं। सो लेट्स गो। वैसे अपनी स्लाइम रेडी हो चुकी है, बट अभी ना चिपचिप हो रही है, देख सकते हो आप मेरे हाथ में, बट वो टेक्सचर आ चुका है अपना